फ्री रेंज फार्मिंग में हम क्या करते हैं कि मुर्गियों को रात को शेड के अंदर रख देते हैं। ये सामने शेड है, और जो दिन होता है जब उनको हम खुला छोड़ देते हैं। ये सब्जियां इनके लिए उगाई हुई हैं, जैसे कि ये बंद गोभी, मटर और पालक, गाजर, मूली, ये सारा कुछ इनके लिए हमने इधर उगाया हुआ है। और ये हमारे पास ये पूरा सेटअप है एक छोटा सा, जिसके अंदर हमने ये सारा कुछ उगाया हुआ है दूसरी मुर्गियों के लिए और दूसरे